भाई मैं गाड़ी रख के आ रहा हूँ, इस कमीन की गाड़ी सही करवाने आया हूँ। ये स्प्लेंडर इसके घर पे आया भाई, ये नहीं लेने आ जाए। इतना सुअर आदमी है भाई, इतना सुअर आदमी है भाई। तो भाई जिम छोड़ के आधी बीच में घर पे गया, पानी बरस रहा है, उसके बाद गीले में आया हूँ भाई, पूरे में कीचड़ कीचड़ हो रखी है भाई। जिम छोड़ के आ रहा हूँ इसके चक्कर में। ये ग्वालियर की सड़कें हैं, ये मेन सिटी की सड़कें हैं भाई, ये मेन पोस्ट इलाका है भाई। डल तो रही है, देखेंगे ना तुम। यादव साहब कुछ कहना चाहोगे इसके बारे में? यादव साहब कह रहे हैं सरकार हमारी है तो क्या हो गया। हम दोनों रोड पर भी चल देंगे क्यों? रोड डले चुकी है, रोड ये डली है, पीछे थोड़ी डली है। पीछे स्कूल है, कार्तिकारिन का स्कूल है। हम जा रहे हैं लौंडे को उठाने, गाड़ी सही कराने के लिए 5 किलोमीटर दूर आए कुछ लौंडे को लेने के लिए। A few moments later. लौंडे उठा लिए पीछे से, 5 किलोमीटर दूर लेने आए उसको गाड़ी सही करवाने के लिए। बस तैयार हो गया है बट भाई प्लान में थोड़ा बदलाव है, अब घूमने जा रहे हैं। ना करिए जनाब। सिग्मा स्पॉटेड।